आज 32,000 में पीसी जो हमने बनाया है, इसमें क्या क्या कंपोनेंट्स हमने यूज़ किया वो बताते हैं फटाफट। पहला कंपोनेंट जो होने वाला है इंटेल का बार 400 प्लेन, जिसके अंदर यूएसडी ग्राफिक्स आपको मिलेगा। ग्राफिक्स लगाने की जरूरत नहीं है, इस पर आप नॉर्मल ऑटोकैड फोटोशॉप का काम आराम से कर सकते हैं। मदरबोर्ड कॉम्बिनेशन हमने इसमें बहुत अच्छा मैच किया, क्योंकि B760 बोर्ड है, वाईफाई के 6 आवर्स के टाइम में SSD के सबको वाईफाई चाहिए होता है, और मदरबोर्ड अपग्रेडेबल है, यानी आगे जाके आप बढ़ा सकते हैं कुछ ना कुछ कंपोनेंट्स। एंड पावर सप्लाई 80+ ब्रॉन्ज रेटेड, एक ब्रांड लेवल की, यानी गीगाबाइट की बात करें जिसमें 5 साल वारंटी है। और इसके बाद रैम की बात करें तो कोरसर की तरफ से आने वाला 16 GB DDR5 रैम, एंड SSD जो बहुत ही ट्रेंडिंग में ज़्यादा बिकता है, P3+ क्रिस्टल कंपनी का SSD है, और कैमेरा आप देख सकते हो।